अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये जी हमारा नया पेयर ब्लैक विंग वायलेट में गोल्डन फेस के बर्ड हैं। दोनों वायलेट के बर्ड हैं, दोनों ब्लैक विंग हैं, दोनों गोल्डन फेस हैं और दोनों पॉसिबल डन फेलो है जी। इंशाल्लाह ये हमारी नेक्स्ट पेयरिंग है। अल्लाह ने चाहा तो इसमें से अगर हमें ये कंफर्म हुए तो ब्लैक विंग डन फेलो बर्ड आ जाएंगे वायलेट और गोल्डन फेस के, जो कि इंशाल्लाह नेक्स्ट हम अगली वर्किंग के लिए कॉम्बो के साथ यूज़ कर सकते हैं ईज़िली, क्योंकि कॉम्बो में अगर आपके पास यूजुअल बर्ड आ जाए तो बड़ा इजी बन जाता है।